गाइस क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से हैं। तो गाइस ये पार्क बहुत बड़ा है, तो इसको मुकम्मल तो आज नहीं घूम सकते, लेकिन कोशिश करेंगे कि आधे से ज़्यादा मैं आपको ये दिखा दूँ। तो गाइस आज मैं आपको लेकर चलता हूँ फ्रीदिया पार्क ऑफ साहिवाल। तो आज इधर के कुछ हसीन मंजर आपको दिखाता हूँ। तो गाइस अब हम इंटर हो गए हैं फ्रीदिया पार्क ऑफ साहिवाल में। तो ये है छोटा सा, हम रेस्टोरेंट बोल लेते हैं। तो इधर गोलगप्पे और समोसे पकोड़े वगैरह दिए जाते हैं। तो ये साथ ही ये कंटीन भी है। तो गाइस इसके साथ ये एक और भी कंटीन है। तो इधर भी खाने पीने की काफ़ी चीज़ें दस्तयाब होती हैं। तो गाइस ये है प्ले ग्राउंड, जहाँ पर छोटे बड़े सभी लोग आते हैं, एक्सरसाइज भी करते हैं और बच्चे भी साथ एंजॉय भी करते हैं। तो गाइस धूप भी बहुत ही ज़्यादा है, तो गर्मी भी काफ़ी बढ़ रही है। उसके बाद इन्होंने ये झूले ढक दिए हुए हैं गर्मी की वजह से, ना ही तो बच्चे आते हैं इधर, तो ये गर्म भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। और उसके बाद ये छोटी सी ट्रेन भी है जिस पर बच्चे बैठकर एंजॉय करते हैं। तो गाइस ये है इसका प्ले ग्राउंड, ये भी काफ़ी वसी है। तो उसके बाद आपको लेकर चलता हूँ मज़ीद आगे, और चीज़ें देखते हैं। तो गाइस धूप भी है और ठंडी ठंडी हवाएं भी चल रही है, मौसम काफ़ी खुशगवार हो रहा है। तो गाइस अभी दिन के 10 बज रहे हैं। तो इस टाइम ज़्यादा से ज़्यादा लोग घर में ही होते हैं। तो यहाँ तकरीबन असर के बाद आते हैं। तो इधर असर के बाद काफ़ी रौनक लगी हुई होती है। जैसा कि गाइस आप देख रहे हैं, इधर काफ़ी ज़्यादा मिकदार में दरख्त लगाए हुए हैं और साथ खूबसूरत फूलों के बूटे भी लगाए हुए हैं। तो गाइस आज करते हैं वीडियो का एंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो